भाई यार हमारे मिनरल भाई अनबॉक्सिंग वीडियो भी करते हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे बना अनबॉक्सिंग कर रहे हैं वो टेढ़े मेढ़े की, और उन्हें इसके अंदर गिफ्ट भी मिलता है। मतलब क्या बकचोदी है यार। एक हद तक एक इंसान सह सकता है, ये तो बकचोदी की सीमा और रेखा भी पार कर रहे हैं। चलो सीमा सब पार करते हैं, रेखा कौन पार करता है? रेखा तो सुंदर भी है। हमारे मिनरल भाई विमल का भी अनबॉक्सिंग करते हैं और शिखर का भी अनबॉक्सिंग करते हैं। मतलब क्या है यार। यहाँ तक कि हमारे मिनरल भाई बिस्किट की भी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो एक लाइक तो बनता है हमारे मिनरल भाई के लिए, और सब्सक्राइब भी करके जाना चैनल को, ताकि ऐसे ही कुछ मस्त से वीडियोस देखते रहो। तो बस यार आज के लिए इतना ही, अभी के लिए बाय बाय।